नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल ऑल एग्जाम गाइड गुरु फ्री पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं साइंस के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। 10 क्वेश्चन हैं, आप इनको पढ़कर अपना एक रिवीजन कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो के साथ बने रहिएगा। शुरू करते हैं वीडियो। ऑप्शनल क्वेश्चन है, क्वेश्चन के अंत में आपको आंसर मैं बताते जाऊंगा। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा। प्रश्न पहला जो है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? इसके 4 ऑप्शन है दोस्तों आपके सामने। लार ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, यकृत ग्रंथि या अमाशय ग्रंथि। दोस्तों, इन चारों में से सही आंसर आपको बताना है। चलिए दोस्तों, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है यकृत ग्रंथि। दोस्तों, यकृत जो है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? दोस्तों, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? 4 ऑप्शन है आपके सामने। सेरिब्रम, थायराइड, सेरिबेलम या इनमें से कोई नहीं। इन 4 ऑप्शन में से जो सही आंसर है वह आपको बताना है दोस्तों। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या है। तो दोस्तों, इसका सही आंसर है सेरिब्रम। दोस्तों, इसका सही आंसर सेरिब्रम है, अर्थात मनुष्य के ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण सेरिब्रम के द्वारा किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, शरीर का ताप नियंत्रक होता है। शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? 4 ऑप्शन रहेंगे आपके सामने। स्पाइनल कॉर्ड में, सेरिबेलम में, हाइपोथैलेमस में या पिट्यूटरी में। दोस्तों, इन चारों ऑप्शन में से जो सही आंसर है वह मैं आपको बता देता हूं। इसका सही आंसर है हाइपोथैलेमस। दोस्तों, हाइपोथैलेमस सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? दोस्तों, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? 4 ऑप्शन है आपके सामने। कूटपाद के द्वारा, कोशिका मुंह के द्वारा, सीनिया द्वारा या इनमें से कोई नहीं। चलिए दोस्तों, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है दोस्तों कूटपाद। अमीबा में भोजन का ग्रहण कूटपाद के द्वारा किया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? दोस्तों, 4 ऑप्शन आपके सामने हैं। पेप्सिन, ट्रिप्सिन, टाइलिन और काइमोट्रिप्सिन। दोस्तों, इन चारों में से जो सही आंसर है वह मैं आपको बता देता हूं। मानव की जो एंजाइम, मानव का कौन सा एंजाइम जो है लार में पाया जाता है? इसका सही आंसर है टाइलिन। दोस्तों, टाइलिन जो है लार में पाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, वह क्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है क्या कहलाती है? वह क्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है क्या कहलाती है? 4 ऑप्शन है। श्वसन, स्वाक्षोवास, प्रश्वास या निश्वसन। दोस्तों, इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर है स्वाक्षोवास। स्वाक्षोवास जो है इसका सही आंसर है दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? 4 ऑप्शन है। अमीनो अम्ल, ग्लूकोज, वसा अम्ल या सुक्रोज। चलिए दोस्तों, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है दोस्तों ग्लूकोज। ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका ग्लूकोज का उपयोग करती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थ का पौधे में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा होता है? 4 ऑप्शन आपके सामने हैं। ग्लूकोज, स्टार्च, सुक्रोज या प्रोटीन। चलिए दोस्तों, देखते हैं इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है दोस्तों सुक्रोज।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली कौन सी होती है? दोस्तों 4 ऑप्शन है आपके पास में, पियामीटर, ड्यूरामीटर, एक्रेनॉइड या इनमें से कोई नहीं। चलिए दोस्तों देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है ड्यूरामीटर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अंतिम क्वेश्चन है, 10वें नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, मनुष्य में सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। 4 ऑप्शन आपके सामने हैं, ऑप्टिकल पाली, घ्राणेंद्रिय पाली, सेरिब्रम या ग्लूकोगन। दोस्तों इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है घ्राणेंद्रिय पाली। तो दोस्तों ये थे साइंस के 10 क्वेश्चन जो जीव विज्ञान से थे, वनस्पति विज्ञान से थे। आप इन 10 क्वेश्चंस को एक बार ज़रूर पढ़ें। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करें। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के वीडियो आपको अपलोड करने पर नोटिफिकेशंस के द्वारा पता चल जाएंगे। दोस्तों एनटीपीसी की भी कराई जाएगी हमारे चैनल पर, और भी जो भी एग्ज़ाम होंगे सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी कराई जाएगी। तो दोस्तों जुड़े रहिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।